अस्सलाम उलेकुम आज की वीडियो में हम बहुती प्यारा सा स्लिव का डिजाइन बनाएंगे जिसके लिए हमने ये स्क्वेर पीसिस कट कर लिए है इसकी चोड़ाई और लंबाई हमारे पास 2.5 इंचिस है हम इसको बीच से फोल्ड करके ट्राइंगल बना लेंगे सभी स्क्वेर पीसिस के हमें ट्राइंगल बना लेने है और जो हमें स्लिव तैयार करनी है उसके बिल्कुल हमने किनारे पर एक चौक से लाइन बना ली है हाफ इंच मार्जन छोड़ते हुए और उसके उपर हमने ये ट्राइंगल रखे हैं और ट्राइंगल रखने के बाद इस पर स्टिच लगा दी है सभी ट्राइंगल को हमें इसी तरह से अटैज कर लेना है इतने मैं आप से कहना चाहूँगी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को बिना स्किप किये पूरी देखेगा और अच्छी लगे तो लाइक भी जरूर कीजेगा साथ ही मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको आज का डिजाइन कैसा लगा अब यह देखी हमारे ट्राइंगल लग गए हैं अब हमें इस तरह से लगाने के बाद एक स्टिप लेनी है त्री इंचीज इसकी चोड़ाई है और लंबाई हमने स्लीव के हिसाब से ही रखी है और इस तरह से रखते हुए जो हमने ये triangle attach करने के लिए stitch लगाई थी उसी stitch को follow करते हुए हम इसको साथ में attach कर देंगे अब हमें एक lace लेनी है तो ये जो triangle है मैंने अभी press से अच्छे से बिठा लिए है और नीचे की side से हमें 1.5 inches का margin छोड़ते वे इस lace को लगा लेना है अब हमने ये कपड़ा जो है वो fold कर लिया है और जो हमने stitch lace लगाने के लिए लगाई थी उसी stitch बार fold करते वे हमने इस कपड़े को भी stitch कर देना है अब जब हम इससे इस तरह से लगा लेंगे तो हम press से इसको अच्छे से बिठा लेंगे ये देखे उल्टा करके हमने इसको press से उधर की side बिठा लिया है अब हमारा ये design बन गया है और ये जो triangle है इस पर हम इस तरह से street लगा देंगे सभी ट्राइंगल पर हमें इसी तरह से एक एक पर लगा लेना है और इस से हमारा ये डिजाइन जो है बहुत अच्छा बन करके तयार हो जाएगा तो आपको ये डिजाइन कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आपको वीडियो ची लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए साथ ही मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी फिर मिलती हूँ किसी और नई वीडियो में किसी और नई कंटेंट के साथ तब तक के लिए अलाहाफेज